पापा सब अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं, मैं कब लूंगी? अरे पापा देखो कितनी अच्छी फ्रॉक है, मुझे ये फ्रॉक चाहिए है। बेटा बाद में ले लेना, मेरे पास पैसे नहीं है। देखो गरीबों को शोरूम के सामने खड़े हो रहे हैं, उनकी तो खड़े होने की भी औकात नहीं है सामने। पापा लोग हमें ऐसा क्यों बोलते हैं? बेटा बोलने दे, उनका बोलना काम है। चल बेटा खाना खा ले। मैं ऐसे कपड़े कब पहन पाऊंगी? मैं अपनी बेटी के लिए एक कपड़े नहीं खरीद सकता, कितना गंदा पिता हूँ, लेकिन अपनी बेटी को खुश करने के लिए मुझे जो करना पड़ेगा वह मैं करूँ, भले ही थोड़ा थोड़ा पैसा क्यों ना कम, लेकिन अपनी बेटी को हमेशा खुश रखूं। मुझे भगवान ने गरीब बनाया है तो क्या हुआ, मैं अपनी मेहनत से अपनी बेटी के सपने पूरे करूंगा। फिर मैं अपनी बेटी के लिए जो गिफ्ट खरीद उसे देखकर तो मेरी बेटी बहुत खुश हुई, लेकिन उसे देखने से पहले तुम्हारे घर में कभी पैसों की कमी नहीं रहेगी क्योंकि मैं लक्ष्मी माता हूँ। तुम्हारा घर हमेशा पैसों से भरा रहेगा, लेकिन उसके लिए मेरा एक काम करना पड़ेगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करके कमेंट में लक्ष्मी माता लिखना पड़ेगा। ये ले बेटी तेरे लिए गिफ्ट। थैंक यू सो मच पापा, आप दुनिया के बहुत अच्छे